अबे भाई कैमरा बंद कर देना, भोंसड़ी के अब क्या मुंह में डाल देगा कैमरा? रो रही है दिख नहीं रहा है? भोंसड़ी के मुंह में डाल दे कैमरा। नहीं नहीं, मुंह में डाल देना कैमरा। एक तो भोंसड़ी का आजकल की झाटू जनरेशन, साला गांड फटे तो फटे लेकिन नवाबी ना घटे। इमोशनल डैम इट। लेकिन यहाँ तो नवाबी भी घट के चूत गई और पिछवाड़ा भी फट गया। अरे यार इतना जब दर्द कर रहा है तो मत बनवाओ ना यार, क्या जरूरत है भोंसड़ी के बनवाने का? लेकिन नहीं, कूल बनना है, भले ही पिछवाड़े से मुंह लिकन जाए लेकिन कूल तो बन के रहेंगे, भले से पिछवाड़े से मुंह लिकन जाए। ओ यार।